अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। कुक विद ऐना में आज सिंगापुरियन राइस बने हैं। ये राइस एक मुकम्मल मील है। ये बहुत मज़े के बनते हैं। चलिए अब हम इसकी रेसिपी की तरफ चलते हैं। सिंगापुरियन राइस की सॉस बनाने के लिए हमें चाहिए 1/4 कप मिल्क, मायोनीज़ हाफ कप, टमाटो केचप हाफ कप, रेड चिली सॉस 2 टेबलस्पून, सॉल्ट 1/4 टीस्पून। दूध में हम मायोनीज़, दूध में हम मायोनीज़ डाल लेंगे। केचप डाल लेंगे। चिली सॉस, नमक, ये तमाम अज्जा डाल के अच्छी तरह मिक्स करके सॉस तैयार कर लेंगे। ये सॉस बनाकर आप रख भी सकते हैं और मुख्तलिफ़ चीज़ों के साथ ये सर्व भी कर सकते हैं, जिस तरह मुख्तलिफ़ स्नैक्स के साथ, स्पैगेटी के साथ, रोस्ट के साथ। सॉस तैयार हो चुका है। सिंगापुरियन राइस बनाने के लिए राइस कच्ची बासमती आप ले लें आधा किलो और उसे नमक डाल के बॉईल कर लें। फुली बॉईल नहीं करना, एक कनी रहने देनी है। ब्लैक पेपर 1 टीस्पून फुल, सॉल्ट 1 टेबलस्पून, आप इसे टू टेस्ट भी ले सकते हैं। चिकन स्ट्रिप्स में कटा हुआ 1 कप, नूडल्स बॉयल 1 कप, कैरेट जूलन कटिंग में कटी हुई 1 कप, ग्रीन ऑनियन 1 कप, कैप्सिकम 1 कप, कैबिज 1 कप, बंद गोभी बारीक कटी हुई, एग्स 3 एग्स बॉयल स्लाइस में कटे हुए, सोया सॉस 2 टेबलस्पून, ग्रीन चिली पिसी हुई 2 टेबलस्पून, हरी मिर्चों का पेस्ट 2 टेबलस्पून, गार्लिक पेस्ट 2 टेबलस्पून, एक पैन में 3 टेबलस्पून ऑयल गरम कर लें। अब उसमें चिकन ऐड कर दें और साथ में ही गार्लिक पेस्ट ऐड कर दें। अब इसको अच्छी तरह फ्राई कर लें। चिकन अच्छी तरह फ्राई हो चुका है। अब आप इसमें तमाम वेजिटेबल्स ऐड कर दें और उनको फ्राई करें। तमाम वेजिटेबल्स को आप अच्छी तरह फ्राई कर लें और इनको
हाफ कुक करना है आपने, मीन्स के सौते करने हैं, ना ज़्यादा गली हो और ना कच्ची हो। कढ़ाई ले लें, उसमें राइस डालें, ऊपर से तमाम वेजिटेबल्स डाल दें। वेजिटेबल्स स्प्रेड करने के बाद इसके ऊपर सॉस अच्छे से स्प्रेड कर दें जो हमने तैयार की थी। सॉस डालने के बाद नूडल्स की लेयर्स लगा दें। चावलों को दम लगा दिया है। व्यूअर्स, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी और रेसिपी पसंद आई तो आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि आप मेरी आने वाली नई वीडियो देख सकें।